ये देखो गाइस, यहाँ देख सकते हैं आप कितनी अच्छी, ज़्यादा सिंपल बना रखी है ना, सिंपल ठीक रहती है, क्यों है ना। वैसे आजकल ये खांसी और बुखार सबको नॉर्मल सा सबको है। हे गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय सिंधुतरम ब्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो आज मौसम काफ़ी अच्छा है। तो आज से क्या है, हमारा सीज़न घास काटने का सीज़न स्टार्ट हो गया है। वैसे हमारी गाय तो नहीं है, बट घास तो काटना ही पड़ता है। तो बाकी तो हम मशीन से मल्चिंग करेंगे, बट जो घर के पास था वो थोड़ा लंबा लंबा घास था, तो वो हम खुद ही काटेंगे दराती से। तो आज मैं और मम्मी जा रहे हैं घास काटने, तो आप भी चलिए हमारे साथ। तो यहाँ पे देखो, मम्मी ने बीजी है बालड़ी, राजमा, और इधर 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 थे हमने टमाटर लगाए, पर इस बार टमाटर हुए ही नहीं। इधर छोटे छोटे हैं ये, इससे बड़े हुए ही नहीं, और ख़राब हो गया क्योंकि इस बार बहुत ज़्यादा बारिश थी, इसलिए हमारे सारे टमाटर ख़राब हो गए। देखो इनका साइज़ कितना छोटा छोटा सा है। ये बड़े इस बार हुए ही नहीं बारिश के कारण। वैसे टमाटर हमने काफ़ी लगाए थे, पर ख़राब हो गया। थोड़े से ही बच्चे हैं जिसमें लगे हैं, वो भी बहुत छोटे छोटे हैं। तो ये हमारा टाइम पास वाला चूल्हा, जहाँ हम कभी कभार दाल पका देते हैं। तो यहाँ निकालेंगे हम थोड़ा सा घास। तो मम्मी भी आ गए हैं घास काटने। तो हमारा सीज़न हो गया आज से स्टार्ट घास काटने का। हमने यहाँ पे और एक दो खेती काटने यहाँ पे, बाकी मशीन से ही मल्चिंग करेंगे क्योंकि यहाँ पे थोड़ा लंबा सा घास था, तो मशीन में थोड़ी दिक्कत आ जाती है। मशीन से थोड़ी दिक्कत हो जाती है इसमें। आके अभी 10 मिनट भी नहीं हुए, मुझे लगी है प्यास, तो पीते अब थोड़ा पानी। तो यहाँ पे मैं और मम्मी काट रहे हैं घास फटाफट से, क्योंकि इसके बाद मुझे खाना भी बनाना था। तो हम यहाँ पे फटाफट से काट रहे हैं घास। हम सुबह सुबह दो घंटे ही घास काटते हैं आजकल। उसके बाद हम पूरा दिन रेस्ट करते हैं, क्योंकि हमारी गाय नहीं है, तो इसलिए हम मजे से ही घास काट रहे हैं। बाकी का काम हम मशीन से करेंगे। यहाँ पे घर के पास थोड़ा ज़्यादा लंबा घास था, तो इसलिए हम इसे हाथ से ही काट रहे हैं। तो यहाँ पे आए थे पड़ोस से नानी थोड़ी गपशप मारने, तो ये भी थोड़ी देर ही रुके, तो उसके बाद ये वापस चले गए थे। तो यहाँ मम्मी को लगी प्यास, तो बैठे थोड़ा रेस्ट करते हैं। और हमने इतना सा निकाल दिया है, इतना सारा निकाल दिया हमने। थोड़ा सा बचा है, एक पेड़ बचा है, वही कंप्लीट करेंगे। फिर लंच भी बनाना है, फिर हम लंच बनाएंगे। तो जैसे मुझे वैसे बहुत खांसी हुई है। वैसे आजकल ये खांसी और बुखार सबको नॉर्मल सा सबको है, एक वायरल सा फैला हुआ है सबको ही। हर तीसरे इंसान को खांसी है, बुखार है।
मेरे को बुखार तो नहीं है पर खांसी मेरे को बहुत ज़्यादा है, तो मेरी खांसी को इग्नोर करिएगा। और तो जैसे ही मैं क्या बोल रही थी, जैसे ही मैं खेत से आई तो मुझे लगा कि अब फटाफट से मैं खाना बना लेती हूँ, क्योंकि 11:15 बज गए थे। तो जैसे मैं किचन में गई और वहाँ पे ऑलरेडी खाना बना हुआ था, और वो खाना बनाया था अमन ने। तो मैं कहा चलो ठीक हो गया, क्योंकि थोड़ा थक भी गए थे घास काटते काटते। तो अमन ने उतने में खाना बना रखा था, और फटाफट से खाना खाते और मिलती हूँ मैं आपको लंच के बाद। तो अभी लंच करने के बाद यहाँ पे सीनू हमारे लिए कुछ फ्रूट्स काट रही है। क्या कर रहे हो सीनू आप? आपने ही बोला था कि मुझे पपीता खाना है, तो इसलिए तो पपीता खाने के लिए बोला, मैंने फ्रूट्स खाने को बोलता, मैं सेब भी होने चाहिए, सेब भी काट दो। ये कब से पड़ा था, फिर मैंने सोचा इसी को काट देती हूँ, क्योंकि बड़े बड़े खराब भी होने वाला था ये, तो इसलिए मैंने ये काटा। वैसे मुझे तो खास अच्छा लगता नहीं है। और यहाँ देखो मम्मी, शिवा शिवा मम्मी यहाँ शिवा। देखो शिवा शिवा के लिए स्वेटर भी बुन रहे हैं। हाँ, ये ऑलमोस्ट हो ही गया शायद, इसकी बाजू तो बन गई है। हाँ, और ये लास्ट रहा ना, लास्ट ही रहा ये पल्ला। व्हाइट और ब्लू ना अच्छा लगेगा इसके ऊपर ना। कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। ये देखो गाइस, यहाँ देख सकते हैं आप कितनी अच्छी, ज़्यादा सिंपल बना रखी है ना, सिंपल ठीक रहती है, क्यों है ना। तो सर्दी भी स्टार्ट हो गई है, तो सर्दी की क्या है, इसको तो अब लगती है। अभी ये छोटा है तो इसको सर्दी गर्मी में स्वेटर तो लगेगी लगेगी। तो इसलिए साथ में मम्मी ने 4 से 5 स्वेटर तैयार कर दिए शिवा। 4 से 5? हाँ, वो कब? वो पहले भी की थी ना उन्होंने, पहले भी तो बनाई थी। अच्छा अच्छा अच्छा, ये एक मेरे को बना दो ऐसे ऐसे, वाइट और ब्लू। हाँ ठीक है, धागे लाएंगे, बना देंगे। ठीक है, सिंपल बनाना बस, ऐसी प्लेन प्लेन होनी चाहिए, ऐसे बढ़िया। ये देखो शिवा को, हेलो शिवा, हाउ आर यू शिवा? बंद करो, क्या ला रहे हैं आप? शिवा को बंद करो, शिवा को कर दिया हमने बंद। अब देखते हैं शिवा इसको खोलता है जी। वही शिवा ने खोल दिया। हुई, आप तो बड़े तेज है बेटू, मैंने और करना बंद आपको। ये लो। नहीं यार, सांस रुकता है। खुद खोलता है, ये देखो यहाँ बस थोड़ा सा स्पेस रखो ना। यहाँ देख, खोलता है अंदर से। कौन सा? ये देखिए यहाँ देख, देखिए ना, देख यहाँ देखो। तो अभी बजे शाम के 7 और आर्यन भी आज हमारे साथ है। तो आज है अमन का बर्थडे और केक हमारा आ गया है, तो मैं आपको भी दिखाती हूँ केक। तो ये हमारा केक आ गया है। मैं निकालती हूँ। तो ये है अमन का केक, जो कि अभी अभी आया है, तो थोड़ी देर पहले। क्या हो रहा है? तो यहाँ पे मैं लगा रही हूँ लड़िया, और ये लड़िया थी लास्ट मंथ की। लास्ट मंथ में जब मेरा बर्थडे था उस टाइम की थी ये थोड़ी टूट भी गई थी, पर ठीक है, हमने काम चला ही लिया जैसे तैसे करके इनसे। और शिव आप देख सकते हो अपने मस्त देख रहा है।
ये माखन चोर बिट्टू नहीं नो बागा खान जाता है बाकी बाय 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 दर वाला बस नीचे सारा लेट दिए तुमने अब खा बे ये भी चाहिए बस अब खा बे ये ना बच्चे जो के खूब ना तो गाइज हमारा जो भी आज का सेलिब्रेशन था छोटा मोटा सा वो हमारा कंप्लीट हो गया है और टाइम हो गया 11 बज गया रात के। तो अब जल्दी से सो जाते हैं। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और उससे पहले जो भी चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूले प्लीज़, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। आप शेयर भी नहीं करते हो। और जो भी चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें। और मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।